Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज 27 तारिख सकाळे बात्या 25 अवपातर रूप नेब लघुचाप 27 सकाळे नहीं परे बात्या रूप एमती किसी आकलन करिछि पाणीपाग विभाग तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही भिडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज आगामी 25 तारिख में अवपातर रूप नेब लघुचाप आसंता काली सुदृश लघुचापर रूप नेब 26 तारिख बेलू गभीर अवपातर रूप नेब 27 तारिख सकाळे बात्यार रूप नहीं पारे लघुचाप एने सूचना देछि भारतीय पाणीपाग विभाग बात्या पई रहिछि अनुकूल पाग एबे लघुचाप धीरे धीरे उत्तर पश्चिम उत्तर दिगरे गति करुछे तेबे घंटा प्रति 3 किलोमीटर बेगरे गति करुछि बंगोपसागर बल गोटाउछि बात्या पई रहिछि अनुकूल पाग 27 रु 29 तारिख जाए ओडिसा रे प्रबल वर्षार संभावना रहिछि किंतु पवनर आशंका कम थिबा कुहा जाउछे तेबे बात्या केउठी माड़ हबो से नै एबे जाए कोनोसी सूचना मिली नाही एणे आज पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर और नयगढ़ आदि जिलार किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा हेबो सेभଳି आसंता काली वर्षार परिमाण बढ़िबो उपकूल सहित दक्षिण पश्चिम ओडिशा रे मध्य भल वर्षा हेबो तेबे लघुचाप सृष्टि होला परे ही एहार तीव्रता स्पष्ट हेबो राज्य को एबे सामुद्रिक बंगोपसागरीय पवन प्रभाव जारी रहिछि तेबे वर्षा संभावना भी रहुछि एणु उत्तरा थंडा पवन प्रभाव बाधाप्राप्त होइछे आसंता काली राजधानी भुवनेश्वर पाग आंशिक मेघुआ सहित सकाळु कुहुड़ी पड़िबो सर्वाधिक दिन तापमात्रा 35 डिग्री और सर्वनिम्न रातिर तापमात्रा 24 डिग्री मध्य रहिबो आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्रर सूचना मुताबक दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और संलग्न दक्षिण अंडमान सागर अंचल में एक उपर वायुमंडल स्तरीय घूर्णिबलय रही यार प्रभाव में दक्षिण पूर्व और संलग्न पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही तेज आगामी 5 दिन पर राज्य में वर्षार आशंका रही तेज 27 तारिख में केतेक जिले में भीषण वर्षार आकलन कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाए तेबे काली 11टी जिले में वर्षा और वज्रपात सहित घंटा प्रति 40 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग जिलागुड़िक होउछि पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति कंधमाल रायगड़ा कलाहांडी कोरापुट नवरंगपुर और मालकानगिरी से 25 और 26 तारिख वर्षार परिमाण बढ़िबो वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी पवन बहिबो एने संभावना थिबा नहीं भुवनेश्वर स्थित पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति कंधमाल रायगड़ा कलाहांडी कोरापुट नवरंगपुर मालकानगिरी नुआपड़ा बौद्ध बलांगीर और सोनपुर जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग एसबू जिले में 40 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही तेज लघुचाप प्रभाव में 27 ରୁ बढ़ी पारे वर्षा राज्यर अनेक जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होवार संभावना रही तेज लघुचाप प्रभाव में आसंता 27 और 28 ରେ वर्षा बढ़िबार संभावना रही 5 ରୁ 7 दिन भारी वर्षा संभावना चाषी रुहतु सतर्क लघुचाप प्रभाव में ओडिशा आगामी 5 ରୁ 7 दिन रहिबो वर्षार प्रभाव वर्षा होवार संभावना रही पाणीपाग विभाग कहिछे विशेषकर दक्षिण उपकूल ओडिशा समेत उत्तर ओडिशा रे वर्षा प्रभाव रहिबो बिजुली घड़घड़ी और झटका पवन संभावना थिबा बेले एही समय चाषी को सावधानता अवलंबन करने सहित सतर्क रहिबाकू आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी करा जायछि।